दोस्तों किसी भी फोन के स्पीकर को 500 गुना तक कैसे बूस्ट करें, इस वीडियो में आज मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आपके फोन के स्पीकर से भी आवाज बहुत कम आ रहा है, जब आपने नया फोन लिया था तब तो आवाज सही आ रहा था, लेकिन जैसे जैसे आपका फोन पुराना होते गया वैसे ही आपके फोन में आवाज भी बहुत कम हो गया है, तो भाई ये वीडियो देखकर आप सिर्फ 2 मिनट में अपने किसी भी फोन के स्पीकर को 500 गुना तक तेज कर सकते हो और पहले से ज्यादा आपके फोन का स्पीकर आवाज करेगा। जैसे नया में आवाज कर रहा था आपका फोन, उससे भी तेज आपके फोन में आवाज आएगा। तो कैसे सेटिंग करना है थोड़ा ध्यान से देखना। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को एक लाइक कर दें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं टेक शिवम सोनी यूट्यूब चैनल। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि आप किस तरीके से अपने किसी भी फोन के स्पीकर को 500 गुना तक कैसे तेज कर सकते हो, ताकि जो आपके फोन का स्पीकर है वो बिल्कुल डीजे जैसा आवाज करे। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने फोन के अंदर सेटिंग्स को ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है एडिशनल सेटिंग्स। यहाँ पर आप देख सकते हो, डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है एक्सेसिबिलिटी। यहाँ पर आप देख सकते हो, डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे, जनरल, विजन, हियरिंग और इंस्ट्रक्शन का, ठीक है। तो जो हियरिंग वाला ऑप्शन है ना, इस पर आपको टैप करना है, ठीक है। टैप करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है मोनो ऑडियो। यहाँ पर आप देख सकते हो, और ये क्या होता है ना कि हम सभी के फोन में बंद होता है, और इस वजह से क्या होता है ना कि जब आप नया फोन लेते हो तो आपके फोन के स्पीकर से आवाज सही आता है, लेकिन जैसे ही आपका फोन पुराना होते जाता है वैसे वैसे आपके फोन के स्पीकर से भी आवाज कम होने लगता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपको इस सेटिंग्स को ऑन कर देना है, ठीक है। उसके बाद नीचे में आपको लेफ्ट और राइट का भी ऑप्शन मिलता है, यहाँ से आप ऑडियो बैलेंस कर सकते हो, जितना आपको लेफ्ट और राइट करना उतना आप कर सकते हो, नहीं तो इसे बीच में आप छोड़ सकते हो, ठीक है। इससे क्या हो कि जो आपके फोन का स्पीकर है वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। जैसे नया में आपके फोन का स्पीकर आवाज कर रहा था वैसे ही आपके फोन का स्पीकर आवाज करेगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने फोन के स्पीकर को 500 गुना तक तेज कर सकते हो, ताकि जो आपके फोन का स्पीकर है वो बिल्कुल तेज आवाज करे, बिल्कुल डीजे के जैसा। तो वो सेटिंग आपको कैसे करना है थोड़ा ध्यान से देखना। तो यहाँ पर सबसे पहले आप अपने फोन के होम स्क्रीन पर चले आना और यहाँ पर आपको अपने फोन के अंदर एक छोटा सा एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। ज्यादा बड़ा एप्लीकेशन नहीं है, सिर्फ 4 या 5 MB का है, ठीक है। डायरेक्टली उस एप्लीकेशन को हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको अलाउ का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से आप अलाउ कर देना, ठीक है। अलाउ करने के बाद ये हाफ ही ओपन होगा, जितना मेरे फोन में ओपन हुआ है उतना आपके फोन में भी ओपन होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग करना होगा, तभी आपके फोन का स्पीकर तेज आवाज करेगा। तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा सेकेंड नंबर पर, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। टैप करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको मैक्सिमम अलाउ बूस्ट का। यहाँ पर आप देख सकते हो, डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है और यहाँ पर आपको 80% कर देना है, ठीक है। यहाँ पर आप 100% मत करना, यहाँ पर आप 80% करना है, ठीक है। उसके बाद डायरेक्टली आपको बैक चले आना है और यहाँ से आप सबसे पहले अपना वॉल्यूम बढ़ा लेना, जो आपके फोन का मेन वॉल्यूम होता है उसे आप बढ़ा लेना। अब यहाँ पर आप कैसे बूस्ट करोगे थोड़ा ध्यान से देखना। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपको 20% करना है, ठीक है। उसके बाद आप अपने फोन में एक गाना बजाना। अगर आपके फोन का स्पीकर बूस्ट हो गया है तब आपको छोड़ देना है, अगर फिर भी नहीं होता है तो यहाँ पर आप 40% कर देना, ठीक है। इसके बाद जो आपके फोन का स्पीकर है वो बिल्कुल तेज आवाज करेगा, बिल्कुल डीजे के जैसा। और अगर और भी ज्यादा आवाज आपको चाहिए तो यहाँ पर आप 80% कर देना, ठीक है। डायरेक्टली आप 80% मत करना, नहीं तो आपके फोन का स्पीकर डैमेज भी हो सकता है, फट भी सकता है, ठीक है। ये ध्यान देना। सबसे पहले आपको 20% करना है, उसके बाद 40%, उसके बाद 80% करना है, ठीक है। और बीच बीच में आप गाना बजाकर सुनना आपके फोन का स्पीकर बूस्ट हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। यहाँ पर डायरेक्टली आप 80% मत करना। और इसी तरीके से आप अपने किसी भी फोन के स्पीकर को 500 गुना तक तेज कर सकते हो और आपके फोन का स्पीकर जो है ना वो बिल्कुल डीजे के जैसा आवाज करेगा, बिल्कुल तेज आवाज करेगा। तो यही एप्लीकेशन आपको अपने फोन में इंस्टॉल करना है। तो ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा कहाँ,
डायरेक्टली आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है GoDev, ठीक है। और आपको इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है और जैसे मैंने आपको सेटिंग बताया है वैसे आपको अपने फ़ोन में करना है, ठीक है। उसके बाद आपका कोई भी फ़ोन हो, कितना भी पुराना क्यों ना फ़ोन हो, आपके फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल 500 गुना तक बूस्ट हो जाएगा। तो यही सेटिंग्स आपको अपने फ़ोन के अंदर करना है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट जरूर बताना। आई होप कि आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल साबित हो, तो वीडियो को लाइक कर दें, सभी के पास शेयर कर दें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।